पता है दोस्तों, भगवान मेरी बात बहुत जल्दी सुन लेते हैं। जो भी मैं मन में सोचती हूँ वो मेरा ज़रूर पूरा होता है, और वो भी भगवान की वजह से हो जाता है, क्योंकि मैं किसी के लिए बुरा नहीं सोचती, गलत भाव नहीं रखती। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं किसी की मदद करती हूँ। और पता है, मैं किसी का भी अपमान नहीं करती। किसी भी बूढ़े इंसान को देखकर बिल्कुल अपने माता-पिता की तरह उसे समझती हूँ। किसी भूखे को देखकर उसे भोजन कराती हूँ, किसी प्यासे को देखकर पानी पिलाती हूँ। किसी का अपमान नहीं करती, किसी को गैर नहीं समझती। अपना क्या है, बेगाना क्या है, किसी के प्रति बुरा, निंदा ये सब मुझ में नहीं है। इसलिए मुझे भगवान बहुत प्यार करते हैं। जय जारी बाबा, जय सिया